الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسكين وإذا مرضت فهو يشفين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم لكل داء دعاء فإذا أصيب دواؤه الداء برأ بإذن الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين حمد و صلاة کے بعد اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اور مولا کریم کا بڑا ہی احسان ہے کہ جس رب کائنات نے ہم گناہگاروں کو شکل انسانی میں پیدا فرمایا اور ہمیں طرح طرح کے انعامات اکرامات سے نوازا، ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے ہمیں ایسے ہادی اور رہبر عطا فرمائے کہ جن کے بتائے ہوئے احکامات پر اگر ہم عمل کریں تو ہم دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں۔ حضرات محترم، اس وقت انسانیت ایک بڑے مشکل دور اور آزمائش سے گزر رہی ہے۔ آئے دن طرح طرح کی وبائیں، بیماریاں، حادثات، مشکلات، جتنا زمانہ ترقی کر رہا ہے اتنے ہی زیادہ بڑے چیلنجز اس کے سامنے آ رہی ہیں۔ تاریخ انسانیت میں بڑے بڑے واقعات، طوفان، آزمائشیں، حادثات آئے ہیں، بیماریاں آئی ہیں، آزمائشیں آئی ہیں،
نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق کہ کائنات میں اگر سب سے زیادہ آزمائشیں کسی انسان پر آئی ہیں تو وہ اللہ کے نبیوں پر آئی ہیں. اور پھر فرمایا جو ان کے قریب ہوتے ہیں ان پر آئی ہیں. پھر فرمایا جو دین میں جتنا سخت ہوتا ہے, جو دین پر جتنا عمل کرتا ہے, اس پر اتنی ہی سخت آزمائشیں آتی ہیں. لیکن ہر آزمائش میں اللہ نے اجر بھی رکھا ہے اور اس کی جزا اور سزا دونوں رکھی ہے. اجر یہ ہے کہ جب انسان اپنے رب پر ایمان لے آتا ہے تو اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر کے جب یہ کہہ دیتا ہے کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, میرے لیے میرا رب ہی کافی ہے اور وہی میرا وکیل ہے, وہی میرا کارساز ہے, وہی میرا خیال رکھنے والا ہے, اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر دیتا ہے, تو پھر چونکہ ہماری جو زندگی ہے یہ عارضی زندگی ہے, یہ خدا کی امانت ہے, ہم اپنی زندگی کے مالک نہیں ہیں, آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, سامہ ہے سو برس کا پل کی خبر نہیں, ایک لمحے سانس کا بھروسہ نہیں کہ کب ٹوٹ جائے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو زندگی دی جاتی ہے, اللہ ہی انسان کو اس دنیا میں بھیجتا ہے, اور پھر اس عارضی زندگی کو گزارنے کے بعد جب خدا بندے قدوس انسان کو اپنے پاس بلاتا ہے تو پھر وہ ایک دائمی زندگی ہوتی ہے, پھر اس کے اندر موت نہیں ہوتی, وہ ابدی زندگی ہوتی ہے. تو دنیا کی زندگی جس نے عارضی سمجھ کر اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے رکھا, احکامات الہی اور احکامات انبیاء پر عمل کرتا رہا, اللہ کے نازل کیے ہوئے دین کو اپنی زندگی کا مطمع نظر بنا کر اپنی زندگی گزارتا رہا, تو وہ زندگی اس کی آخرت کی زندگی کو آسان کر دیتی ہے. اور جو انسان اس عارضی زندگی کے اندر لاپرواہی کرتا ہے, دین سے دوری اختیار کرتا ہے, بیرا روی کا شکار ہو جاتا ہے, اللہ اور اس کے رسول اور دین کی نافرمانی کرتا ہے, اس کے اندر سے خیر اور شر کی تمیز ختم ہو جاتی ہے, تو پھر وہ انسان مشکلات اور مصائب تو دنیا میں کاٹتا ہی ہے, آخرت میں بھی اس کے لیے کوئی راحت کا سما نہیں ہوتا. اللہ فرماتا ہے کہ وہ جیسے ہی اس کو قبر میں ڈالا جاتا ہے, سب سے پہلے اس کی قبر ہی اس کے لیے جہنم کا گڑھا بن جاتی ہے, اور پھر اسے جہنم کے دردناک عذاب سے گزرنا پڑتا ہے. اور فرمایا کہ جو اہل ایمان پر مصائب آتے ہیں, تکالیف آتی ہیں, آزمائشیں آتی ہیں, دکھ آتے ہیں, تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق وہ جب اس پر صبر کرتے ہیں تو اللہ ان کے صبر پر ان کو جزا دیتا ہے, اور جب خدا ان کو کوئی نعمت دیتا ہے, انعام ان پر کرتا ہے, تو وہ اللہ کے انعام کے اوپر جو ہے وہ شکر کرتے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے مومن کی قسمت پر رشک ہے کہ اگر اسے کوئی مصیبت پہنچے تو اس پر صبر کرتا ہے, اور اگر اس پر کوئی آزمائش آئے تو وہ اس پر صبر کرتا ہے. تو خدا نے صبر میں بھی اس کے لیے جزا رکھی ہے اور شکر میں بھی اس کے لیے جزا رکھی ہے. ہر حال میں اللہ تعالیٰ مومن کو اپنی آغوش رحمت میں رکھتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ رحمان ہے, وہ رحیم ہے, وہ کریم ہے. چونکہ اللہ نے ہمارے لیے انتخاب ظاہری زندگی میں رہنے کے لیے دنیا کو کیا ہے, دنیا میں رہنا یہ قانون قدرت ہے کہ ہم نے اس میں رہنا ہے, تو جب دنیا کے اندر ہم رہیں گے تو دنیا اس کو اللہ تعالیٰ نے دار الاسباب بنایا ہے. دار الاسباب کا معنی یہ ہے کہ آپ نے جو بھی زندگی گزارنی ہے, جس طرح آپ نے اپنی زندگی کے شب و روز گزارنے ہیں, جاب پر جانا ہے, گھر واپس آنا ہے, کھانا کھانا ہے,
बच्चों के साथ टाइम गुजारना है, रात को सोना है, वापस उठना है, फिर अपने अपनी जिंदगी को मसरूफ रखना है, इसमें से हर एक चीज के लिए सबब का इख्तियार करना जरूरी होता है। मसलन भूख लगती है तो ये हमारा ईमान है कि देने वाली जात, रिज्क देने वाली जात अल्लाह की है, ये हर मोमिन का क्या है, ईमान है। लेकिन रिज्क हमें उस सूरत में मिलेगा कि हम रिज्क की तलाश के लिए असबाब करेंगे, हम मेहनत करेंगे, हम घर से जाएंगे, हम जॉब करेंगे, हम मजदूरी करेंगे, हम जो दिन भर जाए वो मेहनत करके शाम को जब घर आएंगे, फिर उसके बाद जब हमें तनख्वाह मिलेगी तो हमें किसी की मोहताजी नहीं होगी, जो हम जी चाहेंगे हम उस चीज को खरीद कर खुद भी खा सकते हैं, दूसरों को भी खिला सकते हैं। यानी ये दुनिया क्या है, दारुल असबाब। अब हमें नींद आई, नींद के लिए जरूरी है कि आप बिस्तर के ऊपर जाएं, आराम करें, आंखें बंद करें, सो जाएं, और जब आपकी नींद पूरी होगी तो जब आप उठेंगे तो उठने के बाद जो है बेदारी के जो नींद के असबाब हैं उसको पहले इख्तियार करोगे तो नींद आ जाएगी। इसी तरीके से दिन और रात, जब रात आती है तो ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला ने इंसान के जिस्म के अंदर, क्योंकि इंसान का जिस्म मट्टी का बना हुआ है, तो जैसे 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 जमीन के ऊपर तगैयुरात आते हैं, मौसमों की तब्दीलियां आती हैं, तो उसके जिस्म पर तब्दीली आती है। दिन होता है तो इंसान के जिस्म पर अलग तब्दीली होती है, रात होती है तो उसके जिस्म पर अलग तब्दीली होती है। आप देखिए, आप पूरा दिन काम करते रहें आपको नींद नहीं आएगी, लेकिन आप शाम को घर पे बैठे रहें, आप खाना खाएंगे, थोड़ी देर बाद आपको ऊंघ आना शुरू हो जाएगी। क्यों? कि रात के अंधेरे के अंदर, रात के अंधेरे के अंदर, रात के अंधेरे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है वो ये तासीर रखी है कि ऑटोमेटिकली उसका, उसके दिमाग के ऊपर, उसके जिस्म के ऊपर उसका असर होता है, वो सबब को इख्तियार करता है। तो इसलिए फरमाया कि ये जो दुनिया है ये दारुल असबाब है। इसी तरीके से जब हम बीमार होते हैं, और ये हमारा ईमान है कि शफा देने वाली जात कौन सी है, अल्लाह की, लेकिन ये नहीं कि हम बीमार हों और हम बैठ जाएं कि भाई शफा अल्लाह की तरफ से है, वो आएगी तो हमारा शुगर ठीक होगा, वो आएगी तो हमारा ब्लड प्रेशर ठीक होगा, वो आएगी तो हमारी जो है वो हार्ट की बीमारियां ठीक होंगी, वो आएगी तो हमारा जो है वो ये कोरोना वायरस की वबा को खत्म होगा। नहीं, बीमारी आई है, लेकिन इस दुनिया के अंदर इंसान को रहते हुए जब उसके ऊपर बीमारी का हमला हुआ है, या किसी हादसे का शिकार हुआ है, या किसी वबा का शिकार हुआ है, अब अगर इंसान ये चाहता है कि उस बीमारी से वो ठीक हो जाए तो उसके लिए उसको सबब इख्तियार करना पड़ेगा। ये कानून कुदरत है, ये चीज समझने की है, ये आप समझेंगे। क्योंकि आज मैं चाहूंगा कि आज आपके सामने ये जो इस वक्त कोरोना वायरस की वबा है और इसके हवाले से ये जो वैक्सीन आई है और इसके हवाले से भी कुछ लोग मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के प्रोपेगंडे करके लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं। कोई कह रहा है वैक्सीन लगवाओ, कोई कह रहा है ना लगवाओ, कोई कह रहा है इसको लगवाओगे तो ये हो जाएगा, कोई कह रहा है इसको लगवाओगे तो ये हो जाएगा, तो उल्टे सीधे तबसरे किए जा रहे हैं। तो बीमारी क्या है और उसका इलाज क्या है, इसका कुरान और हदीस के अंदर अल्लाह हमें क्या हुक्म देता है, इस पर मैं आज गुफ्तगू करूंगा। और ये जो वैक्सीन है इसका शरी हुक्म क्या है, इसके हवाले से मैं करूंगा, तो ताकि जो करंट इशू है इस वक्त कम्युनिटी का वो उनको इसका पैगाम पहुंचे, और ये बड़ा जरूरी और लाजमी है। देखिए, जब हम कुरान हकीम फुरकान मजीद का मताला करते हैं तो हजरत सैयदना इब्राहिम अला नबीना अलैहि सलातो वसलाम का जब दौर था ना, तो नमरूद को अल्लाह ताला ने बड़ी बादशाहत अता फरमाई थी, पूरी दुनिया का इख्तदार, जैसे आज के दौर की इस्तिलाह है, उस जिसको आज के दौर में सुपर पावर कहते हैं। क्या कहते हैं? आज की लैंग्वेज में सुपर पावर कहते हैं। जैसे अमेरिका को आजकल क्या कहते हैं कि अमेरिका दुनिया का सुपर पावर है, इसी तरीके से उस दौर का सैयदना इब्राहिम अला नबीना अलैहि सलातो वसलाम के दौर का जो सुपर पावर था वो नमरूद। जब अल्लाह ने उसको इख्तदार दिया, सब कुछ दिया, तो वो इतना सरगश हो गया कि बजाय खुदा का शुक्र अदा करने की उसने कहा ना रब्बुकुम अला, मैं तो सब तो बड़ा रब हूँ, मैं लोगों को जिंदगी भी देता हूँ, मौत भी देता हूँ, मैं लोगों को बीमारी भी देता हूँ, लोगों को शिफा भी देता हूँ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जब ये बात पहुंची तो आप बिल्कुल नौजवान थे, बाद रवायात के मुताबिक आपकी उम्र जो है ना उस वक्त 12 साल भी थी,
लेकिन अल्लाह के पैदाइशी नबी थे और खुदावंद कुद्दूस ने उनको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले नमरूद के खिलाफ अलम जहाद बुलंद करके उसकी बादशाहत का और उसका उन्होंने इनकार कर दिया और उसने कहा जी कि मैं लोगों को जिंदगी देता हूँ और लोगों को मौत देता हूँ। तो सैयदना इब्राहिम अला नबी अलैहिस्सलाम ने नमरूद की आंखों में आंखें डाल के 12 साल का बच्चा उसको मुखातिब करके क्या कहता है, कर अल्लज़ी खलकनी फहुवा यहदीन। आप फरमाते हैं कि मेरा रब वो है जिसने मुझे पैदा किया, वहुवा यहदीन और वही मुझे हदायत देता है, तू कौन होता है जिंदगी और मौत देने वाला। फिर उसने कहा जी कि मैं बादशाह हूं, मैं राया की खिदमत करता हूं, मैं लोगों को के लिए रिज़्क का सामान पैदा करता हूं। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर उसको मुखातब करके कहा, आपने फरमाया वल्लज़ी हुवा युत्इमुनी व यस्कीन। आपने ये सूरतुन नहल है, सूरतुश शुअरा पारा नंबर 19 है और इसकी आयत नंबर है 79। तो आपने फरमाया वल्लज़ी हुवा युत्इमुनी व यस्कीन, तू कौन होता है खिलान और पिलान वाला, मेरा रब वो है जो मुझे ताम भी देता है, मुझे खिलाता भी है और पिलाता भी है। फिर आपने फरमाया कि वह इज़ा मरितु फहुवा यशफीन, आपने फरमाया कि जब मैं बीमार होता हूं या किसी आजमाइश में आता हूं, किसी तकलीफ में मुबतला होता हूं, फहुवा यशफीन, मेरा रब वो है कि जो शिफा अता करता है। अब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये अपने रब के मुतल्लिक अकीदा था और इसको उन्होंने नमरूद के आगे बयान किया और नमरूद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दो के तकरीबन अहले सियर लिखा है कि तकरीबन 4,500 साल के बाद, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर के 4,500 साल गुजरने के बाद अल्लाह ताला ने हरम पाक की सरजमीन के ऊपर, मक्का की सरजमीन के ऊपर आपकी औलाद हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से 4,500 साल के बाद अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी जनाब सैयदुल आलमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर भेजा। अब हुजूर अलैहिस्सलाम के ऊपर अल्लाह ने जब कुरान नाजिल किया तो अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वो अकीदा जो अपने रब के मुतल्लिक अकीदा है तौहीद था, उस उन कलेमात को अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कलेमात को अल्लाह ताला ने दोबारा फिर कुरान के अंदर नाजिल करके क़यामत तक के लिए उम्मत मुस्तफा का अकीदा दे दिया कि बीमारी भी खुदा की तरफ से होती है और शिफा भी खुदा की तरफ से होती है। फिर जो है वो फिर आपने सुना वल्लज़ी युमीतुनी व युहयी, फरमाया मेरा रब वो है कि जो मेरी रूह भी कर्ज करता है और वो मुझे जिंदा भी करता है, मारने वाला भी वो है, जिंदगी देने वाला भी वो है। ये आपने पूरा इसके अंदर अल्लाह ताला की वहदानियत को बयान करके नमरूद के दौर के अंदर होने वाले हर शिर्क का कला कामा किया है। इसमें जो आयत जिसको मैं मौजूए बास बनाना चाहता हूँ वो क्या है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा और अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए उम्मत मुस्तफ़ा को ये अकीदा दे दिया, क्या अकीदा दे दिया कि वइज़ा मरितु फहुवा यशफीन, कि जब मैं बीमार होता हूँ मुझ पर किसी बीमारी का हमला होता है, फहुवा यशफीन, मेरा रब मुझे शिफा अता फरमाता है, वही है जो शिफा देने वाला है। तो बीमारी भी अल्लाह की तरफ से होती है और शिफा भी अल्लाह की तरफ से होती है। अब इस चीज को समझने के लिए अब हमने ये देखना है कि हमारे प्यारे आका व मौला जनाब सैयदुल आलमीन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें क्या दर्श दिया। आज देखें कितनी बड़ी उम्मत इस आजमाइश से गुजर रही है कि इस वक्त हम जैसे जैसे मैंने शुरू में भी आपसे कहा था कि जैसे जैसे जमाना तरक्की करता है ना, मुख्तलिफ किस्म के तजर्बात होते हैं, उरूज पाता है इंसान, और जितना इंसान को उरूज होगा इतना उसके लिए चैलेंजेस ज्यादा आएंगे, जितना जमाना तरक्की करेगा इतने उसको हालात और वाकयात और चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। उसकी वजह क्या है, अल्लाह फरमाते लैस लिल इंसान इल्ला मा सआ, कि इंसान के लिए कोई काम मुश्किल नहीं है जिसकी वो कोशिश करता है। तो इंसान जितनी कोशिश करता है इतना अल्लाह ताला क्या करता है, असबाब खोलता है, रास्ते खोलता है, तरक्की के रास्ते खोलता है। देखिए जब बच्चा पैदा होता है, जब वो 4 साल का होता है तो हम उसको मदरसे ले जाते हैं, स्कूल ले जाते हैं,
फिर वो स्कूल से जो नर्सरी से फिर वो स्कूल के अंदर जाता है, स्कूल से फिर जो है वो हाई स्कूल में जाता है, हाई स्कूल से फिर वो कॉलेज में जाता है, कॉलेज से फिर वो यूनिवर्सिटी में जाता है, यूनिवर्सिटी से जब वो फारिग हो जाता है इतने मराहिल से गुजरने के बाद अब बेनिफिट मिलना शुरू हो जाता है। अब उसने जो तालीम हासिल की है, जो डिग्री हासिल किया, जो हुनर सीखा है, उसके मुताबिक अल्लाह ताला उसके लिए रिज़्क के असबाब पैदा कर रहा है। जो साइंसदान है, कोई मेडिकल साइंस में चला गया, कोई जो है वो जनरल साइंस के अंदर चला गया, कि किसी ने कोई दीन की तरफ चला गया, कोई किसी जो जो जिस शोबे में चला जाता रहा अल्लाह ताला उसके लिए उसमें रिज़्क के असबाब पैदा करता रहा और तरक्की पैदा करता रहा। इसी तरीके से आज के दौर के अंदर मुख्तलिफ वबाएं आई, लेकिन ये जो कोरोना वायरस की वबा थी, इस वबा ने पूरी इंसानियत को हैरत में डाल दिया। मेडिकल साइंस आजिज हो गई, डॉक्टर दुनिया भर के सर जोड़कर बैठ गए, किसी भी किस्म की दवाई उस पर असर नहीं कर रही थी। हत्ता के यहां तक डॉक्टरों ने जो उनके पास जब केसेस आए कोरोना वायरस के, उसकी रिसर्च करने के बाद वो इस नतीजे के ऊपर पहुंचे हैं कि मसलन एक बंदा जो शुगर का मरीज है या ब्लड प्रेशर का मरीज है या हार्ट का मरीज है या कोई और दवाएं लेता है, उसके ऊपर अगर ये कोरोना वायरस का हमला हो जाता है तो वो जो ब्लड प्रेशर या शुगर या उस किस्म उसकी जो दवाएं खाता है, उस दौरान जब तक उसके ऊपर वायरस का असर है वो दवा भी असर करना छोड़ देती है, यानी वो सारे सिस्टम को क्या कर देता है, जाम कर देता है। डॉक्टर परेशान, मेडिकल साइंस परेशान, फिर इसकी रिसर्च शुरू हुई तो अल्लाह ताला ने इंसानियत पर करम किया कि तकरीबन 6 माह की रिसर्च के बाद मेडिकल साइंस अब इस नतीजे पर पहुंची है कि इस बीमारी की वैक्सीन मौजूद है, इसको वैक्सीन को का तजर्बा किया गया, इसका इलाज दराफत किया गया। अच्छा, जब इसका इलाज दराफत हो गया तो अब मुसलमान का ईमान और अकीदा क्या है, बजाय इसके कि हम सोशल मीडिया के ऊपर बैठ के तबसरे करें, हर तीसरा आदमी डॉक्टर को ना फिरे, हर आदमी जो है उसके ऊपर जब मुख्तलिफ किस्म के तबसरे करके गलत फहमियां फैलाना शुरू कर दे, अब इसका तरीकाकार क्या है, कुरान हमें क्या कहता है। अल्लाह फरमाता है कि जब इंसान बीमार होता है, बीमारी भी मैं देता हूं और मैं बीमारी के साथ क्या करता हूं, वह हुआ यशफा हुआ यशफीन, मैं उसे शिफा भी देता हूं। अल्लाह ने अगर बीमारी पैदा की है तो कोई बीमारी, उलमा और मुहदसिन ने लिखा है कि रूए जमीन के ऊपर कोई बीमारी ऐसी नहीं है कि जो खुदा ने जिस बीमारी को पैदा किया हो उसका इलाज पैदा ना किया। ये मोमिन का अकीदा होना चाहिए। उसकी मिसाल क्या है, मेरे सामने हदीस पाक है और इस हदीस को हजरत सैयदना इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने सही बुखारी के अंदर नकल किया। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हदीस के रावी हैं, आप सुनेंगे आपका ईमान ताजा हो जाएगा कि अल्लाह ताला इंसानियत पर किस कदर करम करता है और मुसलमान का अकीदा आजमाइशों से निकलते वक्त क्या होना चाहिए। वह अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, कौन आप फरमाते हैं, क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम, हज़रत सैयदना अबू हुरैरा कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा अंज़लल्लाहु दाअन इल्ला अंज़ला लहु शिफ़ाअन। हुज़ूर ने फरमाया कि अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी बीमारी को नाजिल करता ही नहीं है जब तक उसकी शिफा पैदा ना कर दे, उसका इलाज पैदा ना कर दे, उसकी दुआ पैदा ना कर दे। तो मुसलमान का अकीदा और मुसलमान का ईमान क्या है कि अल्लाह ताला उस वक्त तक, दीन हमारा क्या बताता है, अल्लाह के रसूल ने हमें क्या तालीम दी है, अल्लाह ने कुरान में हमें क्या तालीम दी है कि खुदा बंदे कुदूस उस वक्त तक किसी बीमारी को पैदा करता ही नहीं है जब तक कि उसकी शिफा को पैदा ना करते या उसकी दुआ को पैदा ना करते। ये एक हदीस। तो पता चला कि जब अल्लाह ताला इस हदीस का मफहूम क्या है, इसकी शरह क्या है, कि जब अल्लाह ताला बीमारी या आजमाई दुनिया के अंदर आ जाती है तो उसका सबब भी अल्लाह ताला पैदा कर देता है और उस सबब से निकलने का सबब भी पैदा कर देता है। अच्छा, जब हम मुसलमान हैं, हम दुनिया में रहते हैं तो ये दुनिया दारुल असबाब है। क्या है? अच्छा, दारुल असबाब के अंदर सबब को इख्तियार करना ये कानून कुदरत है। सबब क्या है? मतलब मैं बीमार हूं तो सबब यह है कि मैं दुआ लूंगा तो शिफा मिलेगी। सबब यह है कि मैं बीमार हूं तो मैं उस बीमारी के डॉक्टर के पास जाऊंगा तो शिफा मिलेगी। सबब यह है कि जो बीमारी जिसको लगी है वो डॉक्टर उसका इलाज
उसके पास जाकर उसका इलाज करवाएगा, डॉक्टर उसको दुआ देगा, डॉक्टर उसका इलाज करेगा, तो फिर जब उस इलाज के लिए कोशिश करता है तो अल्लाह उसको शिफा दे देता है। आप देखेंगे कितनी मुश्किल मुश्किल लोगों को कैंसर हो जाते हैं, ऑपरेशन करके वो उन अज़ा को काट दिया जाता है, उसके बावजूद जो है वो इंसान को अल्लाह ताला वो कैंसर एक लाइलाज बीमारी से अल्लाह शिफा दे देता है। वजह क्या है कि अब इंसान ने उस आजमाइश को कबूल किया, कबूल करने के बाद उसके इलाज के लिए उसने सबब की तरफ रुजू किया, वो सबब जो अल्लाह ने उसके लिए पैदा किया है उसने उसकी तरफ रुजू किया। इस हदीस का मफहूम क्या है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मा अंजल अल्लाह दाअन, अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी बीमारी को पैदा नहीं करता, इल्ला अंजल लहू शिफाउन, मगर जब तक कि उसकी शिफा को नाजिल ना कर दे, यानी जैसे ही बीमारी आती है उसके साथ अल्लाह उसकी शिफा को भी नाजिल कर देता है। और शिफा मिलने में कभी जल्दी हो जाती है, कभी ताखीर हो जाती है, और कभी क्या हो जाती है, जल्दी शिफा मिल जाती है। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह ताला जिस मोमिन से ये चाहे ना कि इन्हें बख्शना है, खुदा जब किसी पर मेहरबान हो जाए और अल्लाह चाहे कि मेरा ये बंदा मोमिन है तो गुनाहगार लेकिन है मोमिन, मेरे महबूब पर ईमान रखता है, मुझ पर ईमान रखता है, इसकी बख्शिश करनी है, तो रवायात के मुताबिक अल्लाह उसकी बीमारियों में इजाफा कर देता है, और उसकी बीमारियां जो दुनिया में अहले ईमान तकलीफ को काटते हैं, हुजूर की हदीस के मुताबिक अल्लाह ताला उनकी उस बीमारी को दुनिया में किए हुए गुनाहों का कफारा बना देता है। इसीलिए कुरान करीम ने हमें क्या वो अकीदा दिया गया कि मोमिन का अकीदा यह है, कुरान फरमाता है वलनब्लुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वलजुई वनक्सिम मिनल अमवाली वलअन्फुसि वस्समरात, कि अल्लाह ताला आजमाता है बंदों को, क्या हर शय के साथ अल्लाह ताला बंदों को आजमाता है, कैसे आजमाता है, कभी माल देकर आजमाता है, कभी माल देकर आजमाता है, कभी औलाद देकर आजमाता है, कभी औलाद लेकर आजमाता है, कभी जान देकर आजमाता है, कभी जान लेकर आजमाता है, कभी सेहत देकर आजमाता है, कभी बीमारी देकर आजमाता है। तो इसलिए फरमाया कि इंसान को हर लम्हा अपने रब की रजा पर राजी रहना चाहिए, यही वजह है कि अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि मुझे मोमिन की किस्मत पर रश्क आता है, मोमिन की किस्मत पर नाज है। क्यों नाज है, हुजूर ने फरमाया जब उसको मुसीबत पहुंचती है तो सब्र करता है, जब उस पर कोई इनाम होता है तो शुक्र करता है, फरमाया तुम्हारे रब ने सब्र में भी जजा रखी है, शुक्र में भी जजा रखी है। इसीलिए फरमाया कि जब इंसान को कोई मुसीबत पहुंचे, कोई तकलीफ पहुंचे, कोई दुख पहुंचे, कोई बीमारी पहुंचे, तो सबसे पहला रिएक्शन जब आपको पता चले कि इस फलां बीमारी में मैं गिर गया, मुझे बुखार हो गया, मुझे फ्लू हो गया, या मुझ पर कोरोना वायरस का अटैक हो गया, या किसी भी वबा के अंदर में आ गया, तो कुरान हमें बताता है कि सबसे पहला जो मोमिन का रिएक्शन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, बंदा पढ़े इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्या क्या पढ़े, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसका माना क्या है कि बेशक हर चीज अल्लाह के लिए है, मैं भी खुदा की तरफ से हूं, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उसी जब वो चाहेगा हम उसी की तरफ लौट कर जाएंगे, जिंदगी हमारी है ही नहीं। फरमाया कि जब बंदा मुसीबत के ऊपर, परेशानी के ऊपर, दुख के ऊपर, तकलीफ के ऊपर जब ये कह देता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, या ये कह देता है कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, नेमन मौला व नेमन नसीर, के मेरे लिए मेरा रब ही काफी है, वही मेरा वकील है, वही मेरा कारसाज है, और वही जो है वो मेरा मददगार है, तो फरमाया कि बंदा अपने मामले को, अपनी मुसीबत को, अपनी तकलीफ को, अपनी आजमाइश को, हर चीज को और अपने आप को खुदा के हवाले कर देता है, और अल्लाह रहमान है, अल्लाह रहीम है, तो फिर ला इलाज मरीजों को भी इलाज हो जाता है, ला इलाज मरीज भी ठीक हो जाते हैं, मुश्किल में आए मरीज भी ठीक हो जाते हैं। और अल्लाह अगर चाहता है कि ये जिंदगी उसके हक में बेहतर है तो खुदा जिंदगी अता कर देता है, और अल्लाह अपने इल्म और कुदरत के मुताबिक अगर चाहता है कि ये इसकी जिंदगी के बजाय इसकी मौत इसके लिए बख्शिश का जरिया है तो उसको मौत आ जाती है, और जब उसके ऊपर मौत के असरात जाहिर हो जाते हैं तो कोई चाहे ना चाहे बंदा मोमिन का दिल उस वक्त वो अपने रूह तसव्वुर तखय्युल को अपने रब के सामने पेश करके अपने आप को मौत के लिए पेश कर देता है, फिर खुदा उसके लिए सबब पैदा करता है।
तो इस हदीस का मफहूम क्या है? हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी बीमारी को पैदा करता ही नहीं जब तक कि उसकी शफा पैदा ना कर दे। नंबर एक हदीस। नंबर दो हदीस, दूसरी हदीस समाप्त फरमाई इसको। पहली हदीस थी सही बुखारी की, ये जो दूसरी हदीस है ये है इमाम मुस्लिम ने इसको सही मुस्लिम के अंदर नकल फरमाया और इस हदीस के रावी हैं हजरत जाबिर बिन अब्दिल्लाह रजी अल्लाह तआला। हजरत जाबिर इस हदीस के रावी हैं, आप फरमाते हैं कि तआला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया हुजूर ने? हुजूर ने फरमाया लिकुल्ल दाइन दवाउन। हुजूर ने फरमाया हर बीमारी की अल्लाह ताला ने दवा पैदा की। हर बीमारी की क्या पैदा की है? लिकुल्ल दाइन दवाउन। हर बीमारी की अल्लाह ताला ने दवा पैदा की है, लेकिन ये दवा कब पैदा होती है? जब इंसान के ऊपर बीमारी आती है फिर वो उसके लिए कोशिश करता है। अब ये जैसे कि कोरोना वायरस की वबा आई, अच्छा ये मेडिकल साइंस के तसव्वुर में भी नहीं थी, डॉक्टर्स के तसव्वुर में भी नहीं थी, ये खुदा की तरफ से ऐसी आजमाइश आ गई कि पहले तो वो इसको समझने से ही कासिर हो गए कि ये है क्या चीज। फिर उन्होंने इसके ऊपर रिसर्च शुरू कर दी, फिर उन्होंने इसके असबाब देखे कि इसे इलाज तो तलाश करते करते होगा, इससे बचने के असबाब क्या हैं, तो उसकी एहतियाती तदाबीर बता दी गई कि मास्क को पहना जाए, सैनिटाइजर को इस्तेमाल किया जाए और सोशल डिस्टेंस को रखा जाए, हाथों को बार बार धोया जाए, इसी तरीके से गर्म पानी का इस्तेमाल किया जाए। पहले ये सारी वो एहतियातें थी जो कि जो उस वायरस का फौरी तौर पर उसका रास्ता रोक सकती थी, और साथ साथ डॉक्टर उसके आते उसकी तलाश में शुरू हो गए। और जब इंसान कोशिश करता है तो अल्लाह फरमाता है कि इसके लिए इंसान के लिए कोई काम मुश्किल नहीं है जिसके लिए वो कोशिश करे। जब वो कोशिश करता है तो अल्लाह ताला उसकी कोशिश के मुताबिक उसको। अब इसकी वैक्सीन की तलाश की जब कोशिश की गई, अब डॉक्टर मुख्तलिफ ममालिक के डॉक्टर और मुख्तलिफ ममालिक की जो मेडिकल साइंस है वो इस नतीजे पर पहुंची है कि इसकी वैक्सीन अब आ चुकी है और अब उन्होंने लोगों को लगाना भी शुरू। हमारे इस मुल्क के बरतानिया के अंदर तो ऑक्सफोर्ड ने अपनी, यहाँ ऑक्सफोर्ड के डॉक्टरों ने, यहाँ के डॉक्टरों ने अपनी वैक्सीन बाकायदा वो तैयार करके उसको लोगों को लगाना शुरू कर दिया है। अच्छा अब जो है जब वैक्सीन आई है उसका इलाज आया है, तो अब एक अजीब और गरीब आज के दौर का जो सबसे बड़ा दज्जाल और सबसे बड़ा फितना है वो सोशल मीडिया। अब वो लोग जिनको अपनी जानों के लाले पड़े हुए थे, हर आदमी डॉक्टर बना हुआ फिर रहा है, सोशल मीडिया पर फतवा दे रहा है ये वैक्सीन ना लगाओ, ये दवाई ना करो, इसके अंदर ये है, उसके अंदर ये है। उस वक्त तक आप हर इंसान उसके शोबे का जिम्मेदार है। आप जिस जो हमारा डॉक्टर है, जो हमारा जीपी है, जिसके जिस डॉक्टर के कहने पर हम शुगर की दवाई लेते हैं, जिस डॉक्टर के कहने पर हम ब्लड प्रेशर की दवाई लेते हैं, जिस डॉक्टर के कहने पर हम हार्ट की दवाई लेते हैं, जिस डॉक्टर के कहने पर हम हर महीने जाके टेस्ट करवाते हैं, जिस डॉक्टर के कहने के ऊपर हम जो है वो सर्दियों में फ्लू की वैक्सीन लगवाते हैं, जिस डॉक्टर के कहने के ऊपर हम जब हज और उम्रे के लिए जाएं तो उससे पहले वैक्सीन लगवाते हैं, जब उस डॉक्टर के कहने पर हर काम करते हैं, तो अगर वो डॉक्टर कहता है कि ये वैक्सीन लगवाएं तो ये अमर इलाही है कि अल्लाह ने, हमारा ईमान क्या होना चाहिए, तो खुदा ने इसकी शिफा पैदा कर दी। क्या कर दी है? शिफा पैदा कर दी है। इसलिए अगर आपका डॉक्टर, आपका जीपी आपको इस तरफ या गवर्नमेंट के डॉक्टरों की तरफ से आपको कॉल आ जाती है कि आपको वैक्सीन लगनी है, आप वैक्सीन लगवाएं, तो उसमें तरद्दुद करने की जरूरत नहीं, उसको जरूर लगवाएं और इस नीयत से लगवाएं कि अल्लाह ने अगर बीमारी पैदा की है तो ये उसका करम है कि अब वो शिफा दे रहा है। दूसरी हदीस सुनिए, जाबिर कहते हैं कि काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिकुल्ल दाइन दवाउन, फरमाया कि हर बीमारी का की दुआ है कि अल्लाह ताला ने जब भी बीमारी, हर बीमारी के साथ उसका इलाज अल्लाह ने पैदा किया है, फरमाया कि उसीबा दुआउहु खुद दाए बराअन बिइज़्निल्लाह, फरमाया कि जब बीमारी को सही दुआ पहुंचती है, जब इंसान को कोई बीमारी लगती है तो वो उस दुआ के लिए कोशिश करता है,
जब उस दुआ की जब वो सही दुआ उस तक पहुंच जाती है तो फिर अल्लाह ताला क्या करता है, हुजूर ने फरमाया कि बराअन बिइज़्निल्लाह, अल्लाह ताला फिर अपने हुक्म से उस बंदे को उस बीमारी से शिफा दे देता है। क्यों? कि बीमारी अल्लाह की तरफ से आजमाइश आई थी, उसने सब्र किया, अपने रब की तरफ रजू किया, उसके इलाज के लिए कोशिश की, उस दुआ की उसने तदबीर की, दुनिया के अंदर रह के उसने सबब इख्तियार किया। मसलन हमें भूख लगेगी तो उसका इलाज खाना है, प्यास लगेगी तो उसका इलाज पानी है, इसी तरीके से दुनिया हमें नींद आएगी तो उसका इलाज सोना है, हमने काम करना है तो उसका इलाज स्ट्रगल है, कोशिश है। तो इसलिए फरमाया कि ये जो दुनिया है ये दारुल असबाब है, और दारुल असबाब के अंदर हर चीज के लिए सबब का इख्तियार करना, बीमारी के लिए इलाज का इख्तियार करना सबब है। इसी तरीके से जो है वो सफर के लिए गाड़ी का या ट्रेन का या प्लेन का इख्तियार करना ये सबब है। अब हमने पाकिस्तान जाना हो तो बंदा कहे थी कि अल्लाह ने मुझे टांगे दी है मैं चलकर जाऊंगा, तो वो कब पहुंचेगा? उसके लिए अल्लाह ने, क्योंकि ये दुनिया दारुल असबाब है, इसके लिए सबब बनाया है। बेआईन ही इसी तरीके से बड़ी बीमारी हो, उस बीमारी के डॉक्टर अगर उसका इलाज रेफर कर देते हैं और वो कह भी देते हैं कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और ये बीमारी इस बीमारी का इलाज है, तो उसको लगाने के अंदर कोई हर्ज नहीं है, इसमें कोई शरी कबाहत नहीं है। इसका शरी हुक्म वही है जिस तरह हम फ्लू की वैक्सीन लगवा दें, इसका शरी हुक्म वही है जब हम हज और उमरे के लिए जाएं तो वैक्सीन लगवाते हैं, इसका शरी हुक्म वही है कि जब हमारी शुगर हाई हो जाए तो हम इंसुलिन लेते हैं, यही तो वैक्सीन है ना। इसका शरी हुक्म वही है कि जब हमें जो है वो बीमार हो जाए, बुखार हो जाए, नमूनिया हो जाए, कोई बहुत सारी बीमारियां आ जाए तो डॉक्टर क्या करता है, इंजेक्शन लगाता है या दवाई देता है, फिर हम उस सबब को इख्तियार करते हैं। इसी तरीके से ये जो कोरोना वायरस की वैक्सीन आई है इसका भी यही हुक्म है, जिस तरह हम आम इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं। अगर आपका जीपी, आपका डॉक्टर या गवर्नमेंट के डॉक्टर आपको कॉल करते हैं तो उसमें उस वैक्सीन को लगाने के अंदर कोई हर्ज नहीं है। तीसरी हदीस से बात फरमाए, वान अबी दरदा रदी अल्लाह तआला अन्हु, सुनने अबू दाऊद की हदीस है, वान अबी दरदा रदी अल्लाह तआला अन्हु قال حضرت سيدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ انزل الداء والدواء وجعل لكل داء دواء۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام، ابو الدرداء کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا نے ہر بیماری کی دعا پیدا کی۔ क्या की है हुजूर ने, क्या फरमाया कि अल्लाह ने हर बीमारी की क्या पैदा की है, दुआ पैदा की है, हर बीमारी की दुआ अल्लाह ने मुकर्रर की है, लिहाजा दुआ करो तुम पर अल्लाह ताला क्या करेगा, उसका वो अता कर देगा, इसका इलाज अता फरमाएगा। चौथी हदीस समाज फरमाए, व अन अभी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सुनने अबू दाऊद और इब्ने माजा की हदीस है कि قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ने जो है वो हर उस चीज के इस्तेमाल से मना किया है जिसको शरीयत ने हराम करार दिया है। फिर इसी तरीके से अब इलाज की शरीयत के अंदर कहाँ है, क्या कुरान हदीस के अंदर बीमारी के इलाज के लिए कोई हमें हुक्म मिलता है, तो इसके लिए कुरान हकीम फुरकान मजीद की सूरह नहल है। कौन सी सूरत है? सूरह नहल के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, ये सूरह नहल है जी 14वें पारे के अंदर, सूरह नहल है 14वां पारा है, और इसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शहद की मक्खी की हकीकत को बयान फरमाया। क्या फरमाया? अल्लाह ने बताया कि शहद की मक्खी जब शहद बनाती है, हनी जिसको बोलते हैं, ये जब हनी बनाती है तो इसको किन किन मराहिल से गुजरना पड़ता है, जब वो सारे सबब इख्तियार कर लेती है तो फिर अल्लाह ताला उस वो मक्खी जो है वो शहद उगलती है अपने पेट से, तो फिर वो शहद क्या होता है? फरमा हुजूर ने फरमाया कि फिर मौत के अलावा अल्लाह ताला ने हर बीमारी की शिफा उसके अंदर रखी है। अब कुरान में क्या सूरत नहल है और ये 14वां पारा है और इसकी सूरत, इसकी आयत नंबर है 68। अल्लाह फरमाता है कि वाउहा रब्बुका इलन नहले अनित तहजी मिनल जिबाल बुयूतम
व मिन शजरे व मिम्मा यारिशु। अब सुनेंगे आपका ईमान ताज़ा। फरमाया कि तेरे रब ने औहा, तेरे रब ने शहद की मक्खी की तरफ वही की। क्या की? तेरे रब ने शहद की मक्खी के दिल के अंदर ये बात डाली। तेरे रब ने शहद की मक्खी की तरफ इल्हाम किया। क्या किया? अल्लाह ने शहद की मक्खी के दिल में क्या डाला कि अनित तखीजी मिनल जिबाले, के पहाड़ां भी चली जाए, दरख्तों के छत्ते पर दरख्तों पे चली जाए और मकानों के छतों के अंदर अपना छत्ता बना। क्या करें? छत्ता बना। जब वो छत्ता बना लेती है तो फिर जो है वो सुम्मा कुली मिन कुल्ले समाराती। फरमाया कि फिर वो शहद की मक्खी का जब छत्ता तैयार हो जाता है, उसका जो घर तैयार हो जाता है, तो फिर वो बिखर जाती है, फैल जाती है। वो क्या करती है? वो कहती है कि वो मुख्तलिफ फलों को चूसती, उसमें हर किस्म के फूलों के पत्तों को चूसती है, जो फल है उनको चूसती है, हर रंग का फल जो अल्लाह ने पैदा किया है, हर रंग का फूल जो अल्लाह ने पैदा किया, फूल की पत्तियों को चूसती है। फिर जो है वो और उन शहद की मक्खी, इसकी तफसीर के अंदर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि उन शहद की मक्खियों की पूरी फौज होती है और उनकी एक मलका होती है जो लाखों में होती है वो मक्खियां, और उनकी एक जो मलका होती है वो बाहर नहीं जाती, वो उस शहद का जो छत्ता बनाया था उसके मिडल में बैठती है और बाकी मक्खियां पूरी दुनिया में फैल जाती हैं। तो वो कभी किसी फूल को, कभी गुलाब का रस चूस लिया, कभी नरगिस के फूल का रस चूस लिया, कभी किसी फल का रस चूस लिया, किसी भी चीज का जो जिसके अंदर अल्लाह ने रस रखा है उसको चूस कर मुख्तलिफ किस्म को, और हर रस का अपना जायका है, कोई खट्टा है, कोई मीठा है, कोई कुछ है, उसको वो चूस कर जब आकर उसे वो सारा रस लेकर जाकर आकर जब वो अपने सुराख के अंदर उसके अंदर बैठती है तो फिर क्या होती है? फिर वो अल्लाह ताला अपनी कुदरत से फिर वो क्या करती है? वो जब उगलती है तो खुदा उसको शहद बना देता है। क्या कर देता है? शहद बना देता है। और फिर क्या होता है? अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि मुख्तलिफ जो है वो फलों से मुख्तलिफ किस्म के जो है वो करती है। फिर क्या फरमाते हैं कि वफी है, जब वो तमाम पौधों से, फलों से, फूलों से, पत्तियों से, हर जगह से जब रस चूस लेती है और फिर जब वो रस से अल्लाह ताला शहद बना लेता है तो फिर क्या होता है? अल्लाह फरमाता है फी है शिफा उल्लिन्नास। ये कुरान है। अल्लाह ताला उस शहद को लोगों के लिए शिफा बना लेता है। अब मक्खी देखें फूलों से, ये जो हकीम होते हैं ना, हिकमत की दुआ करते हैं। अब देखिए मुख्तलिफ जड़ी बूटियों से करते हैं इलाज, उसकी वजह क्या है कि ये जो शहद के, शहद के अंदर गुलाब के फूल का रस भी होता है, शहद के अंदर नरगिस के फूल का रस भी होता है, शहद के अंदर जासमीन के फूल का रस भी होता है, शहद के अंदर सेब का रस भी होता है, शहद के अंदर जो है वो ये जो किन्नू है इनका रस होता है, ऑरेंज का रस होता है, जितने अल्लाह ने फल और फूल पैदा किए हैं हर एक रस का जायका उसके अंदर होता है। खुदा बंदे कुदूस अपनी कुदरत से उसको उसके अंदर उसका फिर जब वो शहद बनता है तो एक ही जायका होता है, वो मीठा होता है। तो अल्लाह ताला ने उसमें क्या कर दिया है? उसके अंदर शिफा रखी है। अब देखो शिफा उल्लिन्नास, अब जो चीज समझने की है इसके अंदर वो क्या है? अल्लाह फरमाया मक्खी मुख्तलिफ जड़ी बूटियां तो शहद चूस के ले आती है, और जिस वक्त वो उनका रस चूस के शहद बन जाता है तो वो क्या हो? शिफा उल्लिन्नास, वो लोगों के लिए शिफा है, वो इंसानों के लिए शिफा है। पता चला कि इंसानों की बीमारी अगर अल्लाह पैदा करता है तो उसके साथ शिफा भी पैदा करता है। और हदीस पाक के अंदर आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स आए और उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह फला शख्स है, उसको जो है वो उसको दस्त लगे हुए हैं और बड़ी सख्त उसके ऊपर नकाहत की तारी है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसको गर्म पानी के अंदर शहद पिलाओ। क्या करो? उसको शहद पिलाओ। वो गए और उन्होंने उनको शहद पिलाया तो वो कहते हैं कि जब मैंने उनको शहद पिलाया तो उसको दस्त और तेज हो गए। तो मैंने आकर अर्ज किया दूसरे दिन कि या रसूलल्लाह मैंने उसको आपके हुक्म के मुताबिक शहद पिलाया है लेकिन उसके दस्त और तेज हो गए। हुजूर ने फरमाया उसे और शहद पिलाओ। तो वो कहते हैं मैं दूसरे दिन फिर गया, मैंने उसे और शहद पिलाया तो कहते हैं कि जब और शहद पिलाया तो उसके दस्त और तेज हो गए और दस्त के साथ उल्टियां भी शुरू हो गई। कहते हैं कि मैं जब आया तो मैंने कहा या रसूलल्लाह मैंने आपके हुक्म मुताबिक दूसरे दिन भी उसको शहद पिलाया लेकिन उसकी बीमारी और बढ़ गई है। हुजूर ने फरमाया उसे और शहद पिलाओ।
تیسری مرتبہ فرمایا، کہتے ہیں میں نے تیسری مرتبہ پھر شہد پلایا پھر اس کو وہ ہو گئی، پھر فرمایا کہ جب میں تیسری مرتبہ آیا حضور نے چوتھی مرتبہ فرمایا اس کو پھر شہد پلاؤ، کہتے ہیں میں نے جب چوتھی مرتبہ اس کو شہد پلایا تو وہ ٹھیک ہو گیا، وہ صحت مند ہو گیا. وجہ کیا تھی؟ یہ جو اس کو دست تیز ہو رہے تھے یا الٹی آ رہی تھی، اس شہد کی برکت سے، شہد میں اللہ نے شفا رکھی تھی، اس کے اندر موجود جتنے بیکٹیریا تھے، جتنے جراثیم تھے، بیماریوں کو بڑھانے والی جتنی علامات تھی، وہ اللہ تعالیٰ نے خارج کر دی اور وہ ٹھیک ہو گیا. پھر اسی طریقے سے بیماری کا علاج کرانا، یہ بھی سنت مصطفیٰ ہے، جس طرح کی اس حدیث کو آپ نے سنا. اور دوسری حدیث کیا ہے کہ جنگ احد کے موقع کے اوپر جب کفار نے حملہ کر دیا اور حضور علیہ السلام کا دانت مبارک شہید ہوا، آپ کے منہ مبارک سے خون نکل آیا، خون بند نہیں ہو رہا تھا، خون تیز چل رہا تھا، تو حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبان کے اندر پانی لے کر آئے، اور سیدہ کائنات حضرت سیدہ فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں، اور حضرت سیدہ کائنات نے، حضرت مولا کائنات کہتے ہیں کہ میں جس برتن میں پانی لایا اس پانی سے میں کیا کیا، حضور علیہ السلام کا وہ زخم دھویا، اس کو صاف کیا، اور وہ خون تاکہ رکے تو خون نہیں رک رہا تھا، تو حضرت سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کپڑا لے کر آئے، ٹاٹ نما کپڑا، جس کو ہم آج کے دور میں کاٹن کا کپڑا کہتے ہیں، کہتی ہیں وہ ایک ٹاٹ لے کر آئیں، انہوں نے اس ٹاٹ کو جلایا، جلانے کے بعد جب وہ اس کی راک بن گئی، راک بن گئی، تو سیدہ کائنات نے وہ راک اٹھا کر حضور علیہ السلام کا جہاں زخم تھا وہاں لگایا، آپ کا خون بند ہو، حضور نے اس علاج کو مقرر فرمایا. پھر اسی طریقے سے حدیث کے اندر آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ مجھے ادھر بہت سخت قسم کا پھوڑا نکل گیا ہے اور اس سے پانی اور خون اور پیپ بند ہی نہیں ہو رہا اور میں بڑا پریشان ہوں، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فسد لگواؤ، پچھنے لگواؤ، کپنگ کرواؤ، یہ جو کپنگ ہم کراتے ہیں، حضور نے کیا فرمایا کہ زخم کے اوپر کپنگ کراؤ، تو انہوں نے کپنگ کرائی تو ان کا زخم ٹھیک ہو گیا. پھر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپنگ کرائی، اور اسی طریقے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ اکرام کو مختلف قسم کی بیماریاں آئیں، زخم آئے، علاج کے لیے آپ نے فرمایا کپنگ کراؤ، آپ ٹھیک ہو جاؤ، ٹھیک ہو گئے. تو بیماری کا آنا یہ بھی خدا کی طرف سے ہوتا ہے، اور علاج، بیماری خدا کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، اور علاج خدا کی طرف سے کیا ہوتا ہے؟ رحمت ہوتی ہے. تو ہمارا اعتقاد اور ایمان کیا ہونا چاہیے کہ یہ جو کرونا وائرس کی ویکسین آئی ہے، اگر آپ کا ڈاکٹر آپ کو کال کرتا ہے یا گورنمنٹ کے ڈاکٹر آپ کو کال کرتے ہیں، تو اس میں تردد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارا عقیدہ اور ایمان کیا ہے کہ اللہ کے حبیب نے فرمایا لِکُلِّ دَاءٍ دُوَاءٌ، ہر بیماری کے لیے اللہ نے دعا پیدا کی ہے. ہر بیماری کو اللہ نے جب بیماری کو نازل کیا تو اس کے ساتھ اس کی شفا، حضور نے فرمایا اس کی شفا کو نازل فرمایا ہے. اسی طریقے سے جب انسان کوشش کرتا ہے تو خدا اسباب اختیار کرتا ہے، تو اللہ اس سبب میں برکت پیدا کرتا ہے. تو اس ویکسین کا شرعی حکم کیا ہے؟ اکثر لوگ پوچھنے، کل مجھ سے مختلف ٹی وی چینل نے بھی یہ پیغام لیا تھا، میں نے ان کو بھی یہی پیغام دیا کہ اس ویکسین کا حکم وہی ہے. کیا حکم ہے؟ کہ جس طرح ہم شوگر کی دعا لیتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، انسولین لیتے ہیں، جس طریقے سے ہم فلو کی ویکسین لگواتے ہیں، جس طریقے سے ہم حج اور عمرے کے لیے جائیں تو ہم ویکسین لگواتے ہیں، اسی طریقے سے اگر اس بیماری کی یہ ویکسین ہے تو یہ اللہ کی طرف سے شفا ہے، اللہ کی طرف سے ایک رحمت کا پیغام ہے، شفا کا پیغام ہے، کرم کا پیغام ہے، اس میں کوئی تردد نہیں کرنا چاہیے. اور جو جس شعبے کا ماہر ہے اسے اسی شعبے کے متعلق فتویٰ دینا چاہیے. میڈیکل سائنس اور آج کے دور کے ڈاکٹر اگر اس ویکسین کو پاس کر چکے ہیں تو پھر ہمیں اس پر یقین کرنا ہوگا. شفا دینا یہ اللہ کے اختیار میں ہے. اللہ ہمیں جو ہے وہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ابھی اذان ہو گئی.